आज तो मुझे लग रहा है 8-9 किलोमीटर और है यहाँ से, तो 8-9 किलोमीटर बाद हम लोग बेस कैंप पहुँच जाएंगे और जहाँ पे पोस्ट है वो ऊपर ही है हाइट पे। 5th ऑफ एवरी मंथ ओपी बाबा डिसेंड्स डाउन फ्रॉम एनजी बटालियन, ही स्टेज हियर। दिस श्राइन ओरिजिनेट फ्रॉम द मलाउन पोस्ट। मलाउन पोस्ट इज ए पोस्ट इन द बिला कॉम्प्लेक्स विच इज एट द नदंग ग्लेशियर। सो इन द लेट 80s इट वॉज बिलीव दैट ऑनररी कैप्टन ओम प्रकाश देन सुबेदार एंड फॉर्मली रिमेम्बर्ड एज ओपी बाबा वॉज गिवन अ टास्क ऑफ पेट्रोलिंग। सो ड्यूरिंग द पेट्रोल ही वॉज इंस्ट्रूमेंटल टू बींग टू रिवर्ट बैक द एनिमीज अटैक एंड आफ्टर दैट what remains of him is still a mystery. So it is believed that Gopi Baba acts as a guiding deity for all the saviors and warriors serving at the NG battalion. It is believed that if there is any enemy attack or any vagary of this harsh climate, so he comes in the dreams or in or he, every person feel like that Gopi Baba is telling them that something big is coming. So he it is generally a, he gives a forewarning to all the saviors and warriors in the NG battalion. It is also believed that on 25th of every month, OP Baba descends down from NG battalion. He stays here for a week and visit to the other Southern Glacier like CG battalion, Southern Glacier battalion. And 2nd of next month, he again moves up. And during this period, all the troops and warriors at NG battalion needs to be extra vigilant because at that time, OP Baba is here. So no one is there to guide them and take care of them. So during that period, troops are more vigilant. And one more thing, whenever we induct, our party induct to the NG Glacier or de-induct, before that, every moment, we offer a formal prayer to, at this temple and also formal reporting is given to OP Baba. Everything, like even if we move from here to the next place, when we move there, we will take reporting from OP Baba like we have reached safe and secure, with your permission, can we start again? So for every little moment, reporting is given to OP Baba. For every visitor, it is like they have to visit this OP Baba Mandir. And after the safe induction or the safe tenure of every battalion, the battalion which comes down, they present a new dress, everything new to the OP Baba and seeks his blessing. So this is just a brief history of the OP Baba. Now I'll take you all to the OP Thank Baba you Mandir. So much. Bharat Mata Ki Jai! Bharat Mata Ki Jai! Bharat Mata Ki Jai! Bhartiya Sena Zindabad! Bhartiya Sena Zindabad! Bhartiya Sena Zindabad! OP Baba Ki Jai! OP Baba Ki Jai! OP Baba Ki Jai! OP Baba Mandir एंटर करते हुए सर के साथ तो फाइनली हम लोग ओपी बाबा मंदिर आ गए थे बेस कैंप पे जो है, और ये ओपी बाबा का मंदिर है और जो यहाँ के एमपी है अभी वो अंदर गए लद्दाख के एमपी, और ये पूरा सीन है। तो ये हमारे साथ अभी थे लेफ्टिनेंट थे और यहाँ की सारी स्टोरी ये हिस्ट्री बता रहे थे, तो देख सकते हैं उसी पब्लिक आई है साथ साथ सर के, और ऑफिशियल एंट्री हुई है हमारी और फर्स्ट टाइम, बहुत ही अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो भाई क्या मजा आ रहा है, क्या मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। तो ये है बेस कैंप के नज़ारे और हमारे पीछे है ओपी बाबा का मंदिर,
और यहाँ से कुमार पोस्ट है करीब 15-20 दिन का रास्ता बताते हैं यहाँ से करीब करीब एक दिन में 3 घंटे चलते हैं, बाकी तो बोले 15 दिन पहुँचते, कितने दिन पहुँचते हैं कुछ लोग कह रहे 4 दिन में, कुछ लोग कह रहे 15 दिन भाई, उन्हीं को पता है जो यहाँ ट्रैकिंग करते हैं, और तो सब कोई कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है ना। हमारे शहीदों की जय। ये कुछ ऐसा जो माउंटेन में चढ़ते हुए और इनकी ड्रेस। तो आज हमारा लंच यहीं पे भाई, अपना लंच यहीं आज पाव आर्मी की मैस की कैंटीन खाना, पनीर रायता पूड़ी चावल सलाद, बहुत ही टेस्टी खाना बनाया भाई, बहुत टेस्टी खाना भाई, बढ़िया। तो कुछ फुटेज डाली है मैंने अभी आप लोग देखो, ये हमारे लद्दाख के MP है और इन्हीं के द्वारा हमारे यहाँ एंट्री हुई है और इन्होंने हमारे यहाँ साथ कैंटीन में खाना वाना खाया। तो ओपी बाबा की जो स्टोरी है, फिर उसके बाद रिकॉर्डिंग करना अलाउ नहीं था, पर काफ़ी रिकॉर्डिंग हुई है फिर भी, पर उन्होंने बाद में कहा कि इनको सोशल मीडिया पर मत डालना। तो यहाँ से एंट्री थी बेस कैंप की और हाईएस्ट बैटल फील्ड है ये सियाचिन। तो और बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा खाना उन्होंने बना रखा था, अपने मतलब अपने जो अपन देसी खाना खाते हैं एकदम बढ़िया, वही पनीर की सब्जी खीर वीर, और बहुत अच्छा था भाई, बहुत अच्छा काम चल रहा है यहाँ पे। जितने भी लोग जय हिंद या भारत माता की जय कमेंट करो फटाफट से, क्योंकि हम लोग हैं सियाचिन बेस कैंप पे और सियाचिन बेस कैंप के जो ओपी बाबा थे वहाँ तक सिर्फ हमारी एंट्री थी, उसके बाद हमारी एंट्री थी वहाँ भी थी, उसके पीछे भी एंट्री थी पर वहाँ की रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं थी, तो हम वहाँ का वीडियो किया है हमने शूट पर वहाँ का दिखा नहीं सकते। तो बस यहाँ का था और यहाँ के लोग एंडिंग है, और यहाँ से हम जा रहे हैं डिस्किट के बाद हम लोग कल केला पास होते हुए पैंगोंग जाएंगे। तो बस और काफ़ी लोग आते हुए आ जाओ भी हमारा होम स्टे पे हमारा बैग है, वहाँ से हमारा बैग लेते हैं और बैग लेके फिर हम लोग डिस्किट या उससे आगे अगर कहीं पॉसिबल होता है तो वहाँ रुकेंगे और चलते हैं यहाँ से। फाइनली हम लोग वरीला पास पे आ चुके हैं और हमारे ऊपर तिरंगा लगा हुआ रेगुलर, और 16 फीट की हाइट पे, तो एक बार देख लीजिए कैसे क्या सीन है और पूरा व्यू दिख लीजिए, नीचे से हमें बर्फ दिख रही थी, कोई एक दिख रही थी मतलब पास तो पुराना लेकिन बहुत कम्पटीशन था, कोई भी नहीं था, एक भी बंदा यहाँ हमें इस रूट पर नहीं दिखा। आप लद्दाख आ रहे हो तो प्लीज़ यहाँ पर विजिट करो।